KPR 200। Assalamualaikum viewers, welcome to United Auto Motorsports by Omar Ashraf। व्यूअर्स आज लेके आए हैं आपके लिए लिफान KPR 200। जिमको KPR 200 और लिफान KPR 200 के अंदर बहुत सारा लोगों का एक वो है कि ये क्या एक चीज़ है, डिफरेंट चीज़ें हैं, डिफरेंट दोनों में डिफरेंस क्या है। तो आज का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको सबसे पहले बताएंगे जिमको और KPR में डिफरेंस क्या है। जिमको बेसिकली एक इम्पोर्टर है जिसने लिफान KPR 200 को सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर 2017 के अंदर इम्पोर्ट किया। ये वो टाइम है जिस वक्त चाइनीज़ बाइकों का पाकिस्तान के अंदर ट्रेंड नया आया और ये पायनियर्स थे जिन्होंने फर्स्ट टाइम ये स्टेप लिया और चाइनीज़ बाइक पाकिस्तान के अंदर लेके आए। लिफान एक बहुत ही इंटरनेशनली रिकग्नाइज प्रोडक्ट ब्रांड है और अगर आप USA की इसकी हिस्ट्री देखें, लिफान USA के नाम से सर्च करें तो आपको पता लगेगा कि 18 में से 17 ड्रैग रेसेस 200cc कैटेगरी के अंदर लिफान KPR 200 ने विन की हैं। जिमको जब 2017 के अंदर बाइक लेके आया, लिफान का पाकिस्तान में इंपोर्ट किया तो डेफिनेटली उनका चूँकि अपना ब्रांड नेम जिमको था, उन्होंने इसके ऊपर जिमको का टैग लगाया और इस बाइक ने पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल की। 200cc कैटेगरी के अंदर मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियोस के अंदर बताया है कि टेक्निकली जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मशीन है वो लिफान KPR 200 ही है। उसका रीज़न ये है कि जितने भी रेप्लिकाज हैं 90% रेप्लिकाज कार्बोरेटर बेस्ड टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, जबकि लिफान ने EFI टेक्नोलॉजी को यूज़ किया है और 90% रेप्लिका सिंगल सिलेंडर जो 200 एंड 250 है वो आपको एयर कूल टेक्नोलॉजी के साथ मिलता है, जबकि ये स्पेसिफिक बाइक आपको वाटर कूल टेक्नोलॉजी के साथ मिलता है। इस इंजन के अंदर बैलेंसर शाफ्ट डिज़ाइन करके लिफान ने लगाई है जिसकी वजह से इस बाइक के अंदर वाइब्रेशन बिल्कुल भी नहीं है। अक्सर बाइक्स के अंदर कंप्लेन होती है कि जी बॉडी वाइब्रेट करती है। डेफिनेटली चाइना के अंदर बहुत सी अच्छी क्वालिटी भी हैं, लो क्वालिटी भी हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि हम ऐसे प्रोडक्ट लेके आएँ जिनमें वाइब्रेशन ना हो। उसके बाद भी अगर कंपेयर किया जाए जिमको को और बाकी चाइनीज़ प्रोडक्ट को तो इसकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बेहतर होती है। EFI होने की वजह से इसकी फ्यूल एफिशिएंसी भी बहुत ज़्यादा बेहतर है और पेट्रोल माइलेज भी बहुत ज़्यादा बेहतर है। अब यहाँ पर बात करते हैं जी लिफान KPR के जो नई जनरेशन आ रही है। जिमको ने पाकिस्तान के अंदर ये ट्रेंड लेके आया, चाइनीज़ बाइक्स पाकिस्तान के अंदर लॉन्च की और लिफान का फर्स्ट जनरेशन बाइक लेके आए। इसके बाद लिफान का सेकंड जनरेशन बाइक, क्योंकि डॉलर प्राइसेस और बहुत सारी चीज़ों की वजह से कंपनी ने जिमको को पाकिस्तान में इंपोर्ट करना बंद कर दिया, डिसकंटिन्यू कर दिया, क्योंकि कंपनीज़ को एक बड़ा वॉल्यूम चाहिए होता है और जबकि प्राइस बहुत ज़्यादा ऊपर चली गई है तो वॉल्यूम इसका बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में इस वक्त नहीं है, तो कंपनी ने जिमको को लाना बंद कर दिया। फिर कुछ प्राइवेट इंपोर्टर्स ने इसकी सेकंड जनरेशन लेके आए। सेकंड जनरेशन और इसके अंदर कुछ टेक्निकल डिफरेंसेस हैं, लाइक कुछ पार्ट्स इसके अंदर स्टील के हैं, बैलेंसर शाफ्ट, और उसके अंदर प्लास्टिक की है और इस किस्म की चीज़ें, कुछ टेक्निकल चेंजेस की। डेफिनेटली सेकंड जनरेशन इससे थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर है। बाकी ब्रांड दोनों सेम है और बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इस स्पेसिफिक बाइक के बारे में बात करते हैं तो ये 2021 का मॉडल है और ब्लैक कलर के अंदर वाइट रिम्स के साथ, वाइट रिम इसके आफ्टर मार्केट किए गए हैं जो कि इसकी खूबसूरती में काफ़ी इजाफा कर रहे हैं। और रावलपिंडी से ये रजिस्टर्ड हुआ है, पंजाब रजिस्टर्ड है रावलपिंडी से। इसकी कंप्लीट कंडीशन आपको इस रिव्यू में बताएंगे, साउंड टेस्ट कराएंगे और लास्ट में बात करेंगे इसकी प्राइस के बारे में। तो चलते हैं अपने रिव्यू की जानिब।
जी तो व्यूअर सबसे पहले बात करते हैं इसके फ्रंट टायर के बारे में। तो फ्रंट के ऊपर 90-90-17 का टायर इंस्टॉल किया गया है और फ्रंट के ऊपर हमें सिंगल डिस्क ब्रेक विद सिंगल पिस्टन कैलिबर दिया जाता है। फ्रंट के ऊपर नॉर्मल टेलीस्कोपिक यहाँ पर हमें शॉक्स दे दिए जाते हैं। हेडलाइट की बात कर लीजिए तो हेडलाइट के अंदर एक प्रोजेक्टर हेड लैम्प दिया जाता है और उसके साथ साथ डे रनिंग लाइट भी दी जाती है। इस स्पेसिफिक बाइक के अंदर आफ्टर मार्केट साइड मिरर्स इंस्टॉल किए गए हैं जिसके अंदर इंडिकेटर की ऑप्शन हमें दी गई है। रेयर टायर के बारे में अगर बात कर लीजिए तो रेयर के ऊपर 130-80-17 का टायर दिया जाता है और रेयर पे एक सिंगल डिस्क ब्रेक विद सिंगल पिस्टन कैलिबर यहाँ पर हमें दिया जाता है। एक पावरफुल मोनोशॉक इसके अंदर हमें दे दिया जाता है। और इंजन के बारे में बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि लिफान का बना हुआ ये इंजन है। 4 स्ट्रोक EFI डॉक इंजन सिंगल सिलेंडर विद EFI टेक्नोलॉजी, वाटर कूल यहाँ पर यूज़ किया जाता है। गियर ट्रांसमिशन की अगर बात कर ली जाए तो यहाँ पर हमें 6 स्पीड रिवर्स गियर ट्रांसमिशन दे दिया जाता है। एक पावरफुल मोनोशॉक यहाँ पर हमें दिया जाता है, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है ये। उसके अलावा अगर इसकी ओवरऑल बात की जाए बाइक की कंडीशन की तो बाइक की कंडीशन इज़ 97 आउट ऑफ 100। और अगर इसकी माइलेज की बात करी जाए तो माइलेज इस बाइक की 13,000 है। और इस बाइक के अंदर मीटर के अंदर जो हमें ऑप्शन दी जाती हैं, ऑडियो मीटर की ऑप्शन दी जाती है, माइलेज की ऑप्शन दी जाती है, फ्यूल गेज की ऑप्शन दी जाती है, गियर इंडिकेटर की ऑप्शन दी जाती है और राइट साइड के ऊपर आपको डिस्क का बूस्टर दिया जाता है। उसके साथ साथ किल स्विच की ऑप्शन दी जाती है, लाइट ऑन ऑफ और सेल्फ स्टार्टर की ऑप्शन दी जाती है। जबकि लेफ्ट साइड के ऊपर आप आ जाएँ तो यहाँ पर आपको इंडिकेटर्स की ऑप्शन दी जाती है, लो हाई की ऑप्शन दी जाती है और डिपर की ऑप्शन भी दी जाती है। एक बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल और बहुत पॉपुलर बाइक है। साउंड टेस्ट करवाने से पहले आपको बताता चलूँ कि इस बाइक के अंदर आफ्टर मार्केट एग्रापोविक का एग्जॉस्ट इंस्टॉल किया गया है जो इस बाइक के साथ काफ़ी सूट कर रहा है और साउंड इसकी काफ़ी अच्छी है। अगर आप इसकी साउंड को मज़ीद लाउड करना चाहते हैं तो इसके अंदर आप SC प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट भी लगा सकते हैं जो इसकी साउंड को मज़ीद लाउड कर देगा। बट इस वक्त जो इसकी साउंड है वो एक रीज़नेबल साउंड है जो कि इरिटेटिंग भी नहीं है और आप इसकी साउंड को एंजॉय भी करते हैं। तो व्यूअर्स चलते हैं इसके साउंड टेस्ट की जानिब और फिर बात करेंगे इसकी प्राइस के बारे में। जी तो व्यूअर्स ये देखा आपने रिव्यू ऑफ दिस PR 200। इस बाइक की जो प्राइस की बात करेंगे हम तो 2,60,000 रुपये इसकी प्राइस डिमांड की जा रही है। 2021 का मॉडल है। कंडीशन आपने रिव्यू में मुलाहिजा की। इस बाइक की को परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। यहाँ हमारे शोरूम यूनाइटेड ऑटो मोटर स्पोर्ट्स सर्कुलर रोड रावलपिंडी पे विजिट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।